तो यहाँ पर एक मैडम सब्जी काट रही हैं और सब्जी काटते हुए उनका नाखून कट जाता है। तो आपको टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है, बस आपको एक पौधे का पत्ता लेकर अपने नाखूनों पे चिपका लेना है और बाहर से नेल पेंट कर देना है। भले ही नकली लगे और भले ही एक बार हाथ धो के ही पत्ते निकल जाए, लेकिन ये वर्क करेगा। तो यहाँ पर एक ये मैडम अपने हाइट को लेकर बहुत परेशान रहती हैं, तो बस ये अपने चप्पलों को तोड़ के एक दूसरे से चिपका लेती हैं और एक लंबी चप्पल बना लेती है। गजब बेइज्जती है। ये 5 मिनट क्राफ्ट वालों में इतनी अकल होती तो इस टूल का भी यूज़ कर सकते थे, इतने सारे चप्पलों को बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं थी। अगर रोस्ट अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना।